हेलो फ्रेंड्स। भीषण गर्मी के बाद मानसून का सीजन लोगों के लिए राहत का सबब बनकर आता है, लेकिन इस बदलते मौसम में संक्रमण और बीमारियों का भी खतरा काफी बढ़ जाता है। यही नहीं, कभी धूप तो कभी बरसात के कारण हमारी बॉडी को टेम्परेचर एडजस्ट करने में परेशानियां पेश आती है और इसका नतीजा ये होता है कि लोगों को सर्दी, खांसी और जुकाम का सामना करना पड़ता है। ये ऐसी बीमारियां हैं जिसके शिकार आसपास के लोग भी हो सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि ऐसे कौन कौन से घरेलू नुस्खे हैं जिन्हें अपनाकर इन समस्याओं से निजात पा सकते हैं। वीडियो को पूरा जरूर देखें और यदि पसंद आए तो लाइक करें और चैनल पे आप नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। स्टीम थेरेपी। नाक और गले में अगर बलगम जम गया है और इसे आप अंदरूनी तौर पर साफ करना चाहते हैं तो आप स्टीम थेरेपी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप एक छोटे बर्तन में पानी को उबाल लें और इसमें नमक और बाम मिला दें। फिर एक तौलिया की मदद से सिर को ढक लें और बर्तन के जरिए गर्म भाप लेने की कोशिश करें। इससे नाक और गला अच्छी तरह साफ हो जाएगा और जुकाम से राहत मिलेगी। लाल मिर्च का सेवन। आमतौर पर मिर्च मसाले कम खाने की सलाह दी जाती, लेकिन खांसी में यही चीजें औषधि की तरह काम करती है। लाल मिर्च में कैप्साइसिस नाम का एक केमिकल पाया जाता है जो बलगम को कम करने में मदद करता है। ये जुकाम और गले की खराश को भी जड़ से मिटाने का काम करता है। इसलिए बदलते मौसम में अगर सीमित मात्रा में लाल मिर्च का सेवन किया जाए तो ये सेहत के लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। अनानास का जूस। अनानास एक ऐसा फल है जिसकी मिठास हम में से ज्यादातर लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर इसका जूस पिया जाए तो सर्दी, खांसी और टीबी जैसी बीमारियों से निजात भी मिल सकता है। इसके लिए पाइनएप्पल जूस में नमक, शहद और काली मिर्च मिलाकर पिए। इससे गले में मौजूद बलगम धीरे धीरे गायब होने लगता है। इस जूस में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो फ्री रेडिकल्स के कारण होने वाले नुकसान से हमारी रक्षा करते हैं। थैंक यू वेरी मच।